आओ देखते हैं पेट्रोल चोरी करके कौन सी गाड़ी में चोर ले जा रहा है। आओ देखते हैं। मुझे लगता है कि यही गाड़ी है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहते हैं मैं उन्हें पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करके कमेंट में जय मां सरस्वती लिख देना। इस गाड़ी का पापड़ बन